Good morning, students. Let's see today the very edgy chapter of modern physics, dual nature of radiation and matter, right? In this entire chapter, if I'll classify on the basis of numericals only, then you'll be getting numericals from photoelectric effect, that you know Einstein's photoelectric equation. Then we'll go for particle nature of light, and then wave nature of light, that is de Broglie wavelength, right? Last class, somehow we have discussed about photoelectric effect, Einstein, photoelectric equation. We'll come to that a bit later. Let's today see about particle nature of light, right? What are the numericals that you are going to face on particle nature of light? You're getting my point? Let's see. So before going to particle nature of light, let me to once again introduce you about Einstein's photoelectric equation, right? Student, kuch functions the jo aap padhe the isse pehle, jaise ki kuch term ke sath main aapko acquainted karwana chahta hu. Ek tha work function. Do you know what is work function? Right? Minimum work required to be done to take out an electron from a metal surface, right? हम इलेक्ट्रॉन एमिशन के बारे में पढ़ रहे हैं. हमें एक मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन को लाना है, राइट? उसके लिए हमें जितना काम करना पड़ता है उसको वर्क फंक्शन कहते हैं. कभी कभी उसको फाइनट भी लिखा जाता है, कभी कभी उसको डब्ल्यू भी लिखा जाता है, राइट? तो हमने फाइनट लिए वर्क फंक्शन को, या फिर डब्ल्यू लिए. उसका फॉर्मूला क्या है स्टूडेंट्स? एच न्यू. यस सर नो? टू रिमेम्बर, ई इज इक्वल टू एच न्यू. Do you know not Planck's constant and nu is frequency, right? Energy radiated. Do you remember the formula? E is equal to h nu, Jagannath. H is Planck's constant, nu is frequency, right? So ye energy hi hai. Hum jitna hi energy denge, utna hi work ho payega, right? So agar hum metal surface se lana chahte hain electron, to hume kuch kaam karna padega, kuch electron dena padega, right? And how to give that energy? By any means of light radiation or heat or high temperature or electric field, right? But see here, work function phi is equal to h nu. H is Planck's constant, and student, nu is what? Frequency. You know, ये और एक बार बता देता हूँ, जो लोग एकदम basic नहीं पता, ये एक wave है, right students? तो wave का एक wavelength है lambda, time लगता है t, सारे particles इस तरह vibrate कर रहे हैं. राइट? तो वेव वेलोसिटी v इज इक्वल टू वेवलेंथ बाय टाइम पीरियड, तो उसको लैम्ब्डा इनटू f लिखते हैं, बिकॉज़ 1 बाय टाइम पीरियड इज फ्रीक्वेंसी. सो दैट v इज इक्वल टू लैम्ब्डा इनटू न्यू. फ्रीक्वेंसी के बदले में न्यू लिखा जा सकता है, राइट? और जितने भी सारे पार्टिकल वाइब्रेट करते हैं, वो स्पीड ऑफ लाइट से वाइब्रेट करते हैं, तो v को हम c लिख सकते हैं. वेलोसिटी ऑफ लाइट इज इक्वल टू लैम्ब्डा इनटू न्यू, लिख सकते हैं कि नहीं? तो वहीं से अगर हम v न्यू निकालेंगे तो न्यू क्या हो जाएगा? c बाय लैम्ब्डा. अंडरस्टूड? न्यू बिकम c बाय लैम्ब्डा. न्यू इज फ्रीक्वेंसी. न्यू क्या है स्टूडेंट्स? सर दिस इज न्यू, दिस इज नथिंग बट फ्रीक्वेंसी. हम f नहीं लिख रहे यहां पर हम न्यू लिख रहे हैं, राइट? So that h nu, h जो है ना उसको रहने दो, Planck's constant. Nu जो है, that is c by lambda. तो कहीं पे अगर work function की बात आए तो दिमाग पे ये formula आ जाना चाहिए, that is hc by lambda. Understood? ये हम पढ़े थे first part में, ठीक है? इससे पहले students कभी कभी वो ये भी पूछता है, मतलब Einstein photoelectric equation की अगर बात करेंगे, ठीक है, तो अगर metal surface से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए हमें फाइनट देना पड़ेगा, थोड़ी ना हम फाइनट देंगे, राइट? क्योंकि हमें ज्यादा काम करना है ना. हमारा पर्पोज नहीं है कोई भी मेटल सरफेस से एक इलेक्ट्रॉन को बाहर लाना. बाहर लाएंगे और उसको मूव भी करवाएंगे. जब इलेक्ट्रॉन्स मूव करेगा तभी जाके करंट फ्लो करेगा, ठीक है? तो इसलिए हम वर्क फंक्शन से कहीं गुना ज्यादा एनर्जी देंगे, ताकि बचा हुआ एनर्जी इलेक्ट्रॉन को एक एंड से दूसरे एंड तक लेके पहुंचा पाएगा, राइट? तो इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तभी जाके करंट फ्लो होगा. तो इसीलिए आइंस्टाइन फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन के बारे में अगर बात करेंगे तो यू नो ई मतलब एनर्जी जो हम दे रहे हैं, राइट, दैट इज इक्वल टू एच न्यू माइनस फाई नॉट. एच न्यू है हमने कितना एनर्जी, गिवन एनर्जी, और ये है मेरा वर्क फंक्शन.
क्योंकि निकालने के लिए ज्यादा एनर्जी चाहिए थोड़ा इलेक्ट्रॉन को। एक बार अगर इलेक्ट्रॉन को निकाल दिए तो थोड़ा सा कम एनर्जी में भी उसको मूव करवा सकते हैं, तो फाई नॉट को हम इग्नोर नहीं कर सकते। और जब इलेक्ट्रॉन आ गया, मूव करेगा, मतलब एक वेलोसिटी आ जाएगा उसमें, उसका भी मास है अगर फोटोन की पॉइंट ऑफ व्यू में देखें, तो काइनेटिक एनर्जी भी यहाँ पर बना सकते हैं, हाफ एम वी स्क्वायर इज इक्वल टू एच न्यू जो गिवन किया हमने एनर्जी माइनस एच न्यू नॉट। दिस इज वर्क फंक्शन ओनली। हमें एक पर्टिकुलर वेवलेंथ की फ्रीक्वेंसी की लाइट देना पड़ेगा, दिस न्यू नॉट एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी, क्योंकि उतने फ्रीक्वेंसी से अगर कम लाइट इंसिडेंट होगा तो इलेक्ट्रॉन एमिट नहीं होगा। तो इसीलिए इस न्यू नॉट को कहते हैं थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। क्या कहते हैं? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। ये हमने थोड़ी बहुत पहले क्लासेस में पढ़े थे, राइट? आज हम थोड़ा डिस्कस करेंगे कि ये पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट के ऊपर क्या क्या न्यूमेरिकल आता है और हमें कैसे वो सारे न्यूमेरिकल्स को करना होगा, ठीक है? स्टूडेंट्स, पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? जस्ट ये बताओ कि पावर का क्या फॉर्मूला है, मैकेनिक्स में पावर का क्या फॉर्मूला पता है एनीवन? व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ पावर? अगर मैं आपको पावर के बारे में बताता हूं, एनीवन कैन से व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ पावर? पावर इज इक्वल टू डैश बाय डैश वर्क बाय टाइम, यस और नो? स्टूडेंट्स, पावर इज इक्वल टू वर्क बाय टाइम। वर्क मतलब हमें एनर्जी तो देना पड़ेगा ना, कहीं पे अगर आप वर्क कर रहे हो तो आपको एनर्जी देना पड़ेगा, राइट ना स्टूडेंट्स? है कि नहीं, राइट और नॉट? तो ये हम पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट के बारे में पढ़ेंगे अभी। इट्स गिविंग पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट में क्या क्या न्यूमेरिकल आता है, टू द पॉइंट थोड़ा डिस्कस कर देते हैं, ठीक है? पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट, पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट में स्टूडेंट्स ये आता है, जस्ट यू सी कि अगर मैं पावर की बात करूं, स्टूडेंट्स पावर इज इक्वल टू वर्क बाय टाइम एंड वर्क एनर्जी बोथ आर इक्विवेलेंट, जो वर्क है वही एनर्जी है, तो पावर इज इक्वल टू आल्सो वी कैन राइट एनर्जी बाय टाइम। यहां एनर्जी है ई जो एनर्जी एंड टाइम इज टी, गेटिंग ऑल और नॉट? और स्टूडेंट एनर्जी जो है वो क्या है, एच न्यू है ना? एनर्जी इज नथिंग बट एच न्यू, है कि नहीं? एनर्जी के जगह में हमने एक फोटोन लिए थे तो एच न्यू है, अगर एन नंबर ऑफ फोटॉन्स लेंगे तो एन न्यू नंबर ऑफ फोटॉन्स लेंगे तो क्या लिखेंगे, एन एच न्यू बाई टी लिख सकते हैं कि नहीं? ई के बदले में हमने एच न्यू लिखे, नंबर ऑफ फोटॉन्स एक है, दो है, तीन है, तो इसीलिए एन लिख दिए। यहां तक क्लियर है सबको? रितेश, सन्वी क्लियर? यस सर। एन इज इक्वल टू एच, ठीक है? और थोड़ी देर पहले ये बताया गया कि सर एच न्यू जो है ना, न्यू इज इक्वल टू क्या है सर? सी बाय लैम्डा है, ठीक है? लिख देते हैं, एच की जगह पे एच रहने दो, सी बाय लैम्डा लिख दिया हमने, पहले नीचे से टी था, राइट? तो क्या हो गया, एन एच सी बाय लैम्डा इंटू टी हो गया, हुआ कि नहीं स्टूडेंट्स? तो यहाँ पर क्या करते हैं, थोड़ा आसान बनाने के लिए एन बाय टी कर देते हैं, फिर एच सी बाय लैम्डा कर देते हैं, राइट? तो ये एन बाय टी को हमने कैपिटल एन, एच प्लैंक्स कांस्टेंट, वेलोसिटी ऑफ लाइट सी बाय लैम्डा कर दिए। यू हैव टू रिमेम्बर द फॉर्मूला फॉर पावर। ये जो छोटा एन था वो क्या है, छोटा एन इज टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स, क्या है? टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स। वेरी, विल डू सम न्यूमेरिकल्स ऑन दैट। और कैपिटल एन जो हो गया क्या हो गया, टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड, क्योंकि एन बाय टी को हमने लिया है, दैट इज एन बाय टी। तो कैपिटल एन क्या है, टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड, टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकेंड। ऑल क्लियर अप टू दिस स्टूडेंट? सर पावर मींस एनर्जी बाय टाइम, एनर्जी मींस एच न्यू। सर एक फोटोन तो नहीं जा रहा है, बहुत सारे फोटोन जा रहे हैं, तो एन एच न्यू, राइट? और न्यू इज इक्वल टू सी बाय लैम्डा, लिख दिया हमने सी बाय लैम्डा, टी था टी को रख दिए। एक्सप्रेशन समझ पे आया सबको? कहीं पे अगर पावर के बारे में पूछा होगा तो आप लिख पाओगे एन एच सी बाय लैम्डा फॉर्मूला डाल पाओगे कि नहीं स्टूडेंट्स? चलो एक एग्जाम्पल देता हूं, फिर आपको अच्छी तरह से समझ पे आएगा। मान के चलो मैंने ये बताया आपको
कि आप हमें मुझे नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकंड बताओ, मतलब नंबर ऑफ फोटॉन्स एमिटेड पर सेकंड मुझे बताओ, जबकि कि मैंने एक लाइट का वेवलेंथ दे दिया आपको। कितना दे दिया वेवलेंथ? ना सर, 600 नैनोमीटर दे दिया मैंने। पावर, कितना पावर डिलीवर करता है ये भी बता दिया, 3.3 × 10⁻³ राइट। प्लैंक्स कांस्टेंट का वैल्यू पता है सबको, अगर नहीं दिया हुआ तो आप याद भी रख लो, -34 जूल सेकेंड। अंडरस्टूड? क्या इतने ही डाटा से हम नंबर ऑफ एमिटेड फोटॉन्स निकाल सकते हैं पर सेकेंड? कैन यू डू एनएचसी बाय लैम्बडा? है कि नहीं स्टूडेंट्स? पी का क्या फॉर्मूला है सर? NHc/लैम्बडा। सारे चीज दिया हुआ है कि नहीं क्वेश्चन पे? पावर कितना दिया हुआ है बताओ सर? 3.3 × 10⁻³ करेक्ट, लिख दो, नो प्रॉब्लम। एन तो निकालना होगा, इनटू प्लैंक्स कांस्टेंट कितना है? 6.6 × 10⁻¾, इनटू सी का वैल्यू क्या है? वेलोसिटी ऑफ लाइट इज 3 × 10⁸, करेक्ट और नॉट? अविनाश, संजोली, यस सर। देन लैम्ब्डा दिया हुआ है 600 नैनोमीटर, डायरेक्टली पुट करेंगे सर 600 × 10⁻¹, नॉट वेरी डिफिकल्ट। अगर आप ये फॉर्मूला याद रखते बोर्ड हो या जेईई हो, आप आराम से क्वेश्चंस कर पाओगे इसका। लेकिन पता है कि ये फॉर्मूला दिमाग पे आएगा तब ना, तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो पूरा सॉल्व करने के बाद n = 10⁻⁶ अराउंड आ जाएगा। अगर इस टाइप के प्रॉब्लम दिखे पावर रिलेटेड तो कर सकते हो ना? कैन यू डू और नॉट स्टूडेंट्स? कर सकते हो कि नहीं? यस सर। ठीक है, तो मैंने और एक चीज पूछा आपको, और एक भी है, डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस। ठीक है, डी ब्रॉगली में क्या कहें कि मेटेरियल पार्टिकल्स मतलब क्या क्या हो सकता है? इलेक्ट्रॉन हो सकता है, प्रोटॉन्स हो सकता है, अल्फा पार्टिकल हो सकता है, या एटम्स भी हो सकता है। हो सकता है कि नहीं? तो वो ये कहता है, ये जो है ना सारे पार्टिकल बिहेव्स लाइक ए वेव एंड द वेवलेंथ इज एसोसिएटेड विद द मटेरियल पार्टिकल। उनका जो वेवलेंथ उसने दिए थे डी ब्रॉगली ने, वेवलेंथ का फॉर्मूला, उसको थोड़ा बनाते हैं ताकि आप ये क्वेश्चन भी कर पाओगे डी ब्रॉगली वेवलेंथ कैसे निकालेंगे, राइट? फोटन और डी ब्रॉगली के साथ रिलेटेड चीजें बताता हूं मैं। देखो, डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस, डी ब्रॉगली ने यह कहा कि वेवलेंथ जो अगर वेव नेचर अगर वो एग्जिबिट करते हैं तो लैम्बडा इज इक्वल टू एच बाई पी। पी क्या है? मोमेंटम, राइट? तो ये चीज आपको याद रखना पड़ेगा। थोड़ा सा आपको मतलब एक्वेंटेड नहीं हो वर्ड के साथ, थोड़ा अलग लग सकता है, बट एक बार अगर आपने दिमाग लगा दिया तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। सारे इजी क्वेश्चन, ये मॉडर्न फिजिक्स से ही आता है, राइट? एटॉमिक न्यूक्लियाई ड्यूअल नेचर एंड सेमीकंडक्टर, इसमें से 20 मार्क्स आता है बोर्ड पे। ठीक है, बाकी तो मॉडर्न फिजिक्स में 8 क्वेश्चन आता है नीट पे, और ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसके लिए? जेई के लिए। तो ये चैप्टर्स अगर आप कर लेते हो तो 20-25 मार्क्स किसी भी तरह आप कर लोगे। ठीक है फ्रेंड्स, देखो डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस क्या कहता है। इट सेज कि जो वेवलेंथ है डी ब्रॉगली वेवलेंथ, दैट इज प्लैंक्स कांस्टेंट बाय मोमेंटम, राइट? एंड मोमेंटम यू नो मास इनटू वेलोसिटी, करेक्ट? ये जो पी है क्या है वो? दैट इज मोमेंटम। एच क्या है? प्लैंक्स कांस्टेंट। एम क्या है? मास ऑफ द पार्टिकल, राइट? एंड स्टूडेंट यू नो, और भी एक चीज है, मोमेंटम इज इक्वल टू एम वी, एंड यू नो काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू हाफ एम वी स्क्वायर। 11th में पढ़े थे आप, राइट? अगर हम मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी के रिलेशन निकालना चाहेंगे तो यहाँ पर हमने क्या किया, हाफ कर रखे और एक एम मल्टीप्लाई कर दिए और एक एम डिवाइड कर दिए। ये एम स्क्वायर वी स्क्वायर की जगह में हमने पी स्क्वायर बाय 2m लिख दिए, राइट? तो पी स्क्वायर जब निकालेंगे तो 2m इनटू काइनेटिक एनर्जी ई के लिख सकते हैं। तो जब ओनली पी निकालेंगे दैट इज इक्वल टू 2m इनटू ई के का रूट ओवर, करेक्ट? ये याद रखना होगा हमें क्योंकि कहीं कहीं पे जरूरत पड़ सकती है। और आपने अभी अभी देखे कि लैम्ब्डा इज इक्वल टू कितना आया ना सर? एच बाई पी, एच बाई एम भी। अरे लैम्ब्डा तो एम भी नहीं दिया हुआ है, काइनेटिक एनर्जी दिया हुआ है, तो डायरेक्टली लिख सकते हैं 2m into ek का रूट ओवर। सर वी गेटिंग ना? छोटे छोटे फॉर्मूला को जोड़ रहे हैं, फिर हम yes, sir. करेंगे इसके ऊपर। छोटे छोटे क्वेश्चन इसके ऊपर आता है जहां पर बच्चे फंस जाते हैं, राइट? और चार्ज पार्टिकल और पोटेंशियल की बात करेंगे स्टूडेंट्स अगर,
If I'll be saying about question, ये भी दे सकता है चार्ज पार्टिकल एसोसिएटेड विद पोटेंशियल. यू नो स्टूडेंट्स V इज इक्वल टू W बाय Q. 10 से पढ़ाइए. दिस इज इक्वल टू पोटेंशियल ना स्टूडेंट्स. दिस V इज पोटेंशियल राइट. ठीक है नहीं. दिस W इज वर्क और एनर्जी एंड दिस Q इज व्हाट स्टूडेंट्स चार्ज. गेटिंग ऑन नॉट. तो वर्क इज इक्वल टू क्या हो जाएगा Q इंटू V ना. तो कहीं पे ये वर्क एनर्जी थ्योरम भी है. दिस वर्क कैन बी आल्सो काइनेटिक एनर्जी. हाफ एम वी स्क्वायर को भी क्यू भी लिख सकते हैं कि नहीं कहीं पे अगर दिया हुआ होगा तो जो ई के लिखा है काइनेटिक एनर्जी वहां पर क्यू भी लिख सकते हैं ना स्टूडेंट्स. आर यू गेटिंग माय पॉइंट. तो आप जो लैम्ब्डा लिखे हैं लैम्ब्डा इज इक्वल टू एच बाय क्या लिख सकते हो सर टू एम था ई के जगह में क्यू इंटू पोटेंशियल लिख सकते हैं कि नहीं. आर यू गेटिंग माई पॉइंट. यस. ये छोटे छोटे फॉर्मूला है. अगर इसको रिलेट इंटरलिंक नहीं कर पाओगे तो आप एग्जाम में थोड़ा दिक्कत होगा आपको. ठीक है. अगर ये वेवलेंथ में इलेक्ट्रॉन के लिए निकालू मतलब जो चार्ज है ना क्यों वहां पर मैंने इलेक्ट्रॉन की चार्ज चल दिया दैट इज 1.6 इनटू 10 टू द पावर माइनस 19 कूलम. और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना है सर 9 इनटू 10 टू द पावर माइनस 31 केजी करेक्ट. तो यहाँ पर अगर हम वेवलेंथ निकालेंगे स्टूडेंट्स अप्रोक्सीमेटली सारे वैल्यू प्लैंक्स कांस्टेंट का डालने के बाद ये आ जाएगा 12.27 डिवाइडेड बाय रूट ओवर ऑफ पोटेंशियल इनटू 10 टू द पावर माइनस 10 मीटर. तो अगर उसको आर्मस्ट्रांग में कन्वर्ट करेंगे तो ये आप याद रख लेना बहुत अच्छा होगा. 12.27 होल डिवाइडेड बाय रूट ओवर ऑफ पोटेंशियल इनटू आर्मस्ट्रांग. ये किसके लिए है वेवलेंथ किसका है ये अगर एमसीक्यू में आया ये फॉर इलेक्ट्रॉन है. This is the electron's wavelength. Getting the students up to this understood all? Samjhe ki nahi students? Yes. डी ब्रॉगली के साथ जैसे आपने डी ब्रॉगली के साथ एमवी को जोड़े काइनेटिक एनर्जी को जोड़े फिर आपने किसको जोड़े क्यू और वी को जोड़े. ठीक इसी तरह फॉर न्यूट्रल पार्टिकल्स कुछ पार्टिकल्स न्यूट्रल पार्टिकल्स थर्मल इक्विलिब्रियम भी होते हैं एट टेम्परेचर टी राइट. ये भी एक चीज है जो कि दिमाग पे रखो. अगर क्वेश्चन आया एमसीक्यू में तो कोई एक चीज भी हम नहीं छोड़ेंगे पूरा तरह से कॉन्फिडेंटली करके आएंगे राइट. सिलेक्टिव करके पढ़ने का टाइम गया. अभी आप सिलेक्टिव करके कितना कुछ पढ़ लिए थे. अभी ये टाइम है वो सारे चेकलिस्ट बना के कि क्या क्या मैं पढ़ चुका हूँ और क्या क्या पार्ट बच गया है क्योंकि मुझे फुल क्वेश्चन अटेंड करने की कॉन्फिडेंस होना चाहिए तभी फिर बाद में देखेंगे क्या होता है हाउ द टाइम परमिट्स राइट. स्टूडेंट्स फॉर न्यूट्रल पार्टिकल्स इन थर्मल इक्विलिब्रियम राइट. बहुत ज्यादा रिसर्च नहीं करना है इस चैप्टर में. एग्जाम ओरिएंटेड प्रोफेशनली तैयारी करनी है. इक्विलिब्रियम एट एब्सोल्यूट टेम्परेचर टी कुछ भी पूछ सकता है वो एब्सोल्यूट टेम्परेचर. तो देयर स्टूडेंट्स काइनेटिक एनर्जी ईके इज इक्वल टू केटी. ईके इज इक्वल टू व्हाट स्टूडेंट्स केटी कांस्टेंट इनटू टेंपरेचर. तो कहीं पे अगर डी ब्रॉगली वेवलेंथ इस तरह से पूछा तो ये दिमाग पर रखो. जैसे आप एमवी लिख रहे थे काइनेटिक एनर्जी लिख रहे थे तो वहां पर उसके जगह में के इनटू टी भी लिख के रूट अंडर दे सकते हो. और एक वे है डी ब्रॉगली वेवलेंथ का. स्टूडेंट्स अंडरस्टूड नाउ टू दिस. I'll share the notes. Don't worry. I'll share the notes and the recording video also. ठीक है. यहाँ तक समझ पे आया सबको? Sanvi got? Yes, sir. तो एक example करते हैं. छोटा-छोटा, एकदम छोटा-छोटा questions आता है board पे या फिर कोई भी competitive exam पे. The momentum of a photon of energy 1 MeV in kg meter per second बताइए. वो बोल रहा है कि momentum निकालो किसका? एक photon का. जिस फोटोन का एनर्जी कितना दिया हुआ है ना 1 MeV दिया हुआ है राइट. और वो पूछ रहा है कि एमईवी में दिया हुआ है एनर्जी बट इसको वो पूछ रहा है केजी मीटर पर सेकंड पे निकालो राइट. जस्ट राइट ऑप्शन दिया हुआ है 0.33 इंटू 10 टू दी पावर 6 दिया हुआ है. ऑप्शन बी दिया हुआ है 7 इंटू 10 टू दी पावर माइनस 24. ऑप्शन सी दिया हुआ है 10 टू दी पावर माइनस 24. डी दिया हुआ है 5 × 10⁻². हाउ टू डू दैट कैसे करेंगे इसको अगर एक फोटोन का एनर्जी दिया हुआ है मोमेंटम पूछा है उसने. एनी आइडिया?
सर आपने बताया एनर्जी दिया हुआ है, तो सर वी नो एनर्जी इज इक्वल टू एच सी बाय लम्बड़ा। हाँ करेक्ट, एकदम करेक्ट, एच सी बाय लम्बड़ा सही बता रहे हो। पी इज प्लैंक्स कांस्टेंट, हाँ सी इज वेलोसिटी ऑफ लाइट, ठीक है, लम्बड़ा इज वेवलेंथ। एंड सर आपने डी ब्रोगली की वेवलेंथ में ये भी बताया कि लम्बड़ा इज इक्वल टू एच बाय पी, बताया ना, बताया कि नहीं। तो सर अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हम ई को क्या इस तरह लिख सकते हैं, एच सी लिख दिए बाय लैम्ब्डा की जगह में क्या लिखेंगे, एच बाय पी लिखेंगे, ठीक है लिख दो नो प्रॉब्लम। तो पी ऊपर जाएगा कैंसिल हो जाएगा राइट, पी पी कैंसिल हो गया स्टूडेंट, सॉरी एच एच कैंसिल हो गया, ऊपर चला गया पी सी। तो वहां से अगर हम मोमेंटम निकालेंगे, एच एच कैंसिल, ई इज इक्वल टू पी इंटू सी, राइट है कि नहीं स्टूडेंट। ऐसे भी देखो एम वी और ये सी इज वेलोसिटी, एम वी स्क्वायर हो रहा है ना कहीं पे एनर्जी के साथ, वो भी हो सकता है राइट, सही है। तो P इज इक्वल टू कितना हो गया सर, E बाय C, और सर आपने तो एनर्जी दी रखी है 1 MeV बाय C, तो सर 3 × 10⁸ है ना सर। लेकिन क्वेश्चन में केजी मीटर पर सेकंड पूछा है, आप उसको कन्वर्ट कर दीजिए ना, करता हूँ डोंट वरी। 1 × MeV दिया हुआ है मतलब 10⁶ इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इंटू 1 MeV को अगर इलेक्ट्रॉन वोल्ट में जूल में कन्वर्ट करेंगे तो क्या करेंगे, 1.6 × 10⁻¹⁹ होल डिवाइडेड बाय 3 × 10⁸। एकदम आराम से सॉल्व करो तो आपको जो मोमेंटम आएगा दैट विल बी इक्वल टू 3, 1.6, 10⁸, दैट इज 5 × 10⁻², 5 × 10⁻², केजी मीटर पर सेकेंड। क्या ये डिफिकल्ट लगा आपको, क्या आपको डिफिकल्ट लगा ये, हो सकता है छोटा छोटा क्वेश्चन है लगता है बहुत बड़ा, बट अगर कोई थोड़ा सा ध्यान देके फॉर्मूला को याद रखा होगा यू विल आराम से कर पाएगा राइट। अंडरस्टूड ऑल स्टूडेंट्स, यस। और एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूं मैं जो कि एकदम बोर्ड टाइप का क्वेश्चन है, देखो बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, मॉडर्न फिजिक्स से बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन नहीं आता है बोर्ड पे या कॉम्पिटेटिव एग्जाम पे, लेकिन अगर कोई थोड़ा दिमाग लगाया होगा तो वो आराम से कर पाएगा राइट। और एक एग्जाम्पल हम देते हैं फ्रेंड्स, देखो एक एग्जाम्पल दिया हुआ है कि द वेवलेंथ ऑफ ए 1 KeV में फर्क देखना, एक 1 KeV फोटोन दिया हुआ है राइट, उसका वेवलेंथ दिया हुआ है कि लैम्ब्डा इज इक्वल टू 1.24 × 10⁻¹⁹ राइट, नैनोमीटर में दे सकते हैं उसने डायरेक्टली। मैं उसने पूछा व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ 1 MeV फोटन, व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ 1 MeV फोटन, उसने ये पूछा है कि व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी, व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ 1 MeV फोटन, यही पूछा है उसने, ठीक है। कैसे करेंगे इस तरह के क्वेश्चंस को, सब्जेक्टिव में भी आ सकता है, एमसीक्यू में भी आ सकता है, किसी भी तरह जैसे जिंदगी आपको कोऑपरेट नहीं करता, एग्जाम भी इसी तरह कोऑपरेट नहीं करेगा 100%, 60-70% क्वेश्चन हो जाएगा, 30% क्वेश्चन के लिए डिपेंड करेगा कि आप कितनी मेहनत किए हो राइट। वन बैच ओके, तो स्टूडेंट देखो यहाँ पर E इज इक्वल टू क्या है ना सर, E इज इक्वल टू H2, ये तो रट्टा हो गया फॉर्मूला हमने याद रख लिया, एच सी बाय लैम्ब्डा करेक्ट। और यहाँ पर ये कितना दिया हुआ है सर, 1 KeV दिया हुआ है, अच्छा 1 KeV दिया हुआ है करेक्ट, तो 1 KeV मतलब 10⁻³ EV, हाँ दैट इज इक्वल टू एच सी बाय लैम्ब्डा, हाँ ठीक है राइट। तो अगर सारे वैल्यू डाल देंगे तो कितना आ जाएगा, एच सी बाय लैम्ब्डा, लैम्ब्डा दिया हुआ है स्टूडेंट्स कितना दिया हुआ है 1.24 × 10⁻¹⁹, ठीक है। बट अगर अगर हम यहाँ पर देखेंगे स्टूडेंट, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इसका मतलब एच की बात करूँ, इफ आई विल सेइंग अबाउट ओनली एच, प्लैंक्स कांस्टेंट तो कांस्टेंट है ना, सो एच इज इक्वल हाउ मच स्टूडेंट्स सर, 10³ लैम्ब्डा बाय सी, इतना हो सकता है ना प्लैंक्स कांस्टेंट, अंडरस्टूड, H is equal to 10³ lambda by C. Understood or not, students? ये first case के लिए है ना जो दिया हुआ है. Second case में लेकिन उसने दिया हुआ है energy जो है कितना है? E is equal to energy is equal to H2 कितना दिया हुआ है? 1 MeV दिया हुआ है. मतलब 10⁶ EV दिया हुआ है. ये दिया हुआ है ना? That means अगर यहाँ पर put करेंगे students,
अगर पुटिंग द वैल्यू ऑफ ये जो सेकंड ये पहला इक्वेशन मान के चलो ये दूसरा इक्वेशन राइट, यहाँ पर जो एच का वैल्यू है वो एच का वैल्यू कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, सर दैट इज 10^6 बाय न्यू हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा ना स्टूडेंट्स। तो अगर आप एच का वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हो तो मतलब 10^6 बाय न्यू इज इक्वल टू 10^3 लैम्ब्डा बाय सी करेक्ट है ना। तो यहीं से क्या आपको मिल जाएगा न्यू का वैल्यू, कैन यू गेट न्यू, यस सर वी कैन गेट, कैसे न्यू इस तरफ जाएगा 10^3 कैंसिल हो गया सो इट विल बी 10^3 ओनली, सो 10^3 इनटू वेलोसिटी ऑफ लाइट बाय लैम्ब्डा, हुआ कि नहीं। बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आपको डिफिकल्ट इसीलिए लग रहा है कि आप आज तक आपने कभी खुला ही नहीं इस चैप्टर को राइट। 3 × 10^8 डिवाइडेड बाय लैम्ब्डा जो है दिया हुआ है 1.24 × 10^-9, पूरा इक्वेशन को सॉल्व कर दो तो यू विल बी गेटिंग न्यू इज इक्वल टू 2.4 × 10^20 हर्ट्ज। अंडरस्टूड ऑल स्टूडेंट्स? इसके बाद मैं एक असाइनमेंट देता हूं आपको इसके ऊपर जो तुरंत करके थोड़ा उसको मुझे भेजो ठीक है, जस्ट डू दिस असाइनमेंट एंड सेंड मी, पार्ट पार्ट करके